चलो आज शुरू करते हैं पोतरी मछली रेसिपी। सबसे पहले अच्छा तरीक़ा से धो लेते हैं। अच्छा तरीक़ा से साफ़ करने के बाद में सब सामग्री डाल देते हैं। ये सब सामग्री डालने के बाद अच्छा तरीक़ा से मिक्स कर लेते हैं। और मिक्स करने के बाद इन्हें डाल के लपेटते हैं। मिक्स कर लपेटे के चालू अच्छे तरीक़े से लपेट देते हैं। पत्ता ऊपर से लपेट देते हैं और बांध देते हैं अच्छे तरीक़े से। तो बांधने के बाद आग में डाल देते हैं ऊपर से कंडा। तो कंडा डालने के बाद थोड़ा देर के बाद ये हमें मच्छी पकने के रेडी। तब तक से वीडियो को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। तो ये बन के हो गई रेडी।